हेलो फ्रेंड, प्राइमेक्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं इसकी वायरिंग आपको सिखाने वाला हूं। जो यहाँ पे जो वर्लपूल की मशीन होती है, ये सेमी ऑटोमेटिक मशीन है और इसमें एक ही टाइमर है और एक ही टाइमर से हमारे इस सेलेक्टर के द्वारा दोनों मोटर हमारी वर्क करती हैं। वो कैसे करती हैं, क्या तरीका होता है उसका, किस तरीके से ये टाइमर के कनेक्शन की जाते हैं, जो कि हमारी एक ही टाइमर होता है और दोनों मोटर हमारी वर्क करती हैं, वो कैसे करती हैं टोटल इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों अगर आपने दोस्तों मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए, और अगर आप ये वीडियो मेरी फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों मेरे फेसबुक पेज को लाइक करना और फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि आपको वीडियो चाहिए नहीं चाहिए, तो मेरे को बहुत कमेंट आए थे कि सर वीडियो बनाइए, तो मैं उसके हिसाब से ही वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो भी आपका टाइमर है 1 2 3 4 5 6 7 तार वाला इसमें टाइमर है। आप ये ऐसा नहीं है कि इसमें 7 तार वाला ही लगेगा, इसमें आप 4 तार वाला भी टाइमर लगा सकते हैं। कोई मतलब मुश्किल नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपका यही टाइमर चलेगा और दूसरा नहीं चल सकता, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप उसमें 4 तार वाला टाइमर भी आप यूज कर सकते हैं। आपको इसी टाइमर से मैं बताऊंगा कि किस तरीके से इसके कनेक्शन किए जाते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ से सारे कनेक्शन मैं हटा चुका हूँ जिससे कि आपको बेहतर तरीके से मैं समझा सकूँ। तो ये यहाँ पे हमारा टाइमर लगा रहता है और आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे हमारे 4 वायर इधर हैं और 3 वायर हमारे इधर हैं। और सबसे पहले हम इधर की वायरिंग समझ लेते हैं कि इन 3 वायरिंग का जो हमारा सिस्टम है ये क्या है, और 4 वायरिंग वाला जो हमारा सिस्टम है वो क्या है। तो इन 3 जो तार है हमारे, इनका मतलब ये होता है दोस्तों कि ये जो आपको नीले वाला, आपको ये वाला जो आपको ब्लू कलर का दिख रहा है, ये हमारा वर्जर का है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारे पास इस मशीन में वर्जर नहीं है, तो उसके लिए दोस्तों मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, लेकिन यहाँ पे वर्जर की मैं वायरिंग नहीं बताऊंगा। वर्जर आपको यहाँ से एक तार यहाँ पे वर्जर का लगेगा और दूसरा आपको न्यूट्रल लेना पड़ता है उसके लिए। अब यहाँ पे रहे हमारे, ये तो रहा दोस्तों वर्जर का तार। अब हमारा रहा दोस्तों यहाँ पे 2 तार। तो 2 तार में आपका जो बीच वाला तार होगा, यहाँ पे आप देख रहे हैं बीच वाला तार जो है, ये आपका रेड वाला जो है, इसमें हमारा फेस जाएगा, मतलब कि डायरेक्ट यहाँ पे हमारा मतलब लाइन जाएगी, मतलब फेस जाएगा। तो वो कैसे जाता है यहाँ पे मैं जोड़ ही देता हूँ। यहाँ पे फ्रेंड में रेड वाले तार को यहाँ पे आप देखेंगे, ये वाला जो आपकी मेन लीड है, ये आपकी मेन लीड है, न्यूट्रल फेस जो हम मेन प्लग लगाते हैं, ये लीड हमारी वहाँ से आई हुई है। ये आप देख रहे हैं पूरी मेन लीड है ये, जिसको हम मेन प्लग में लगाते हैं। तो आपको यहाँ पे रेड वाला तार लेना, मतलब कि फेस वाला तार जो लाइन वाला होता है उसको हमें यहाँ पे जोड़ देना है, जो हमारी रेड वाली लाइन है। यहाँ पे फ्रेंड हमने मेन लाइन में इसको हमने जोड़ दिया है। आप देख रहे हैं यहाँ से जो मेन लाइन है हमारी, पहला तार हमारा ये रहा दोस्तों। तो ये वाला हमारा, जहाँ पे आपके 3 वायर होते हैं, जहाँ पे आपका वर्जर का तार होता है बीच वाले में, आपको यहाँ पे ये आपको मेन वाला प्लग, आपको मेन तार आपको यहाँ पे लगा देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे लगा दे दिया। ये देखें आप, यहाँ पे मैंने लगा दिया। उसके बाद आपको जो नेक्स्ट तार है, इसके जो बराबर वाला तार है, आपको ये पकड़ना है। अब यहाँ से जैसे ही मैंने इसके वायर जो पकड़ी है, यहाँ पे आपको सीधा, आपको यहाँ से ये वाली जो वायरिंग है, आपको यहाँ पे सीधा आपको इस सेलेक्टर के जो आपका ये वाला जो पॉइंट है, आप देख रहे हैं यहाँ पे पी जो लिखा हुआ है, मतलब कि एक सिंगल जो आपको दिख रहा हुआ ये नहीं है, ये वाला जो पी बना हुआ है, इस पर आपको इस तरीके से आपको लगा देना है। या आप कैसे भी लगाएं, टाँका लगाएं या फिर आपके पास ये जैक का सिस्टम हो ये लगाएं। तो ये हमने यहाँ पे लगा दिए। अब हमारा क्या है, यहाँ से करंट होता हुआ, यहाँ से होता हुआ करंट, जो रेड वाला आप वायर देख रहे हैं, सीधा हमारा करंट यहाँ जाएगा और जैसे ही हमारा टाइमर ऑन होगा, मतलब बटन को हम घुमाएंगे, तो सीधा हमारा यहाँ से तार, जो हमारा करंट है वो यहाँ से होता हुआ सीधा हमारा यहाँ पे सेलेक्टर पे पहुँच जाएगा। अब यहाँ पे सेलेक्टर डिसाइड करेगा कि मुझे स्पिन मोटर चलानी है या फिर हमें वॉश मोटर चलानी है। जैसे ही कस्टमर उसको वॉश पे या स्पिन में घुमाएगा तो वो यहाँ पे अलग अलग टाइप का करंट यहाँ पे आता रहेगा। चलिए वो भी मैं आगे बता देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जैसे ही आया, तो अब आपको यहाँ पे क्या ध्यान देना है, हमारे यहाँ पे 4 वायर हैं। अब 4 वायर में आप देखें उल्टा मैंने टाइमर पकड़ा हुआ है। यहाँ पे आप नीला और यहाँ पे ब्लू वाला और येलो वाला जो देख रहे हैं आप, ये दोनों मोटर में जाएंगे दोस्तों। यहाँ पे जो मोटर में नीचे हमारे कनेक्शन होते हैं, जो मोटर में टाइमर के जो 2 तार जाते हैं, वो ये रहे दोस्तों, ये हमारे सीधे नीचे मोटर पे जाएंगे। यहाँ पे फ्रेंड मैं नीचे आ चुका हूँ, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये हमारी स्पिन मोटर है और ये हमारी वॉश मोटर है। अब यहाँ पे ये आ रहे हैं वायर, जो आ रहे हैं ये वाले हमारे आ रहे हैं वॉश मोटर के, और इधर से आ रहे हैं हमारे स्पिन मोटर के। अब इनके कनेक्शन हमें कैसे करने हैं, सेम जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था, वैसे ही आपको यहाँ पे कनेक्शन करने हैं। अब इसके कनेक्शन करने के लिए आपको करना क्या है, जैसे कि आप जानते ही होंगे कॉमन कौन सी होती है, इस मोटरी कॉमन और इस मोटरी कॉमन। जैसे कि आप यहाँ पे इस वर्लपूल की मशीन में ब्लैक वाली हमारी कॉमन होती है, तो मोटर की एक ये रही कॉमन और एक ये रही कॉमन। हमें इनको आपस में दोनों को मिला देना है इस तरीके से।
यहाँ पे हमने दोनों को मिला दिए हैं, मतलब इधर की भी कॉमन और इधर की भी कॉमन, दोनों कॉमनों को हमने आपस में मिला दिया है। अब यहाँ पे दोनों कॉमनों को हमने आपस में मिलाने के बाद यहाँ पे हमें न्यूट्रल देना है, मतलब कि जो हमारी मेन प्लग होता है यहाँ पे, जैसे कि आप देख रहे हैं ये वाला जो मेन प्लग है इसका जो न्यूट्रल होगा वो हमारा सीधा यहाँ पे आएगा। वो कैसे आता है चलिए मैं इसको भी जोड़ देता हूँ। यहाँ पे फ्रेंड जो मैंने यहाँ पे मेन था, यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे दोनों कॉमन को मैंने आपस में मिला के यहाँ पे मैंने न्यूट्रल दे दिया। न्यूट्रल हमारा कहाँ से गया, क्योंकि यहाँ पे मेन जो वायर होती है वो हमारी ऊपर होती है, तो यहाँ से जो फेस था वो टाइमर में चला गया है और न्यूट्रल जो है वो हमारा सीधा नीचे आ गया। आप यहाँ पे देख रहे हैं सीधा हमारा जो न्यूट्रल है वो सीधा हमारा कॉमन पे यहाँ पे आ चुका है। आप यहाँ पे देख रहे हैं बहुत ही प्यार के साथ में मैं आपको सिखा रहा हूँ और बारीक से बारीक तरीके से मैं आपको सिखाऊंगा। यहाँ पे मैं हमारा कॉमन आ चुका है, मतलब कॉमन पे हमारा न्यूट्रल आ चुका है। अब उसके बाद दोस्तों हमें करना क्या है, यहाँ पे हमें कैपेसिटर जो है ज्वाइन करना है। तो ज्वाइन करने के लिए कैपेसिटर को हमें इन दो तारों पे कैपेसिटर लगेगा और इन दो तारों पे लगेगा, मतलब कि स्पिन वाले दो तारों पे, यहाँ पे स्पिन के ये वाले आपके वायर दिख रहे हैं, इन पे हमारा कैपेसिटर ज्वाइंट होगा और इन पे आपका कैपेसिटर ज्वाइंट होगा। तो इन पे भी चलिए हम लगा देते हैं। तो ये रहे दोस्तों कैपेसिटर के तार और इधर वाले कैपेसिटर के तार हमारे ये रहे, क्योंकि यहाँ पे आपके कैपेसिटर में 4 वायर निकलती हैं। तो यहाँ पे हमारे ये आप देखेंगे ये येलो और पीला है, और ये वाला हमारा स्पिन वाला है और ये वाला हमारा वॉश वाला है। आपको किस तरीके से कंडेंसर चेक करने हैं, कौन सा कैसा है, तो आपको यहाँ पे कलर वाइज कलर मिल जाते हैं। आप यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे तो नहीं है इस पर, लेकिन कंडेंसर पे हमारे कलर वाइज कलर होते हैं कि कौन सा कैपेसिटर कैसा है। तो यहाँ पे हमें इसको हमें ज्वाइन कर देना है। यहाँ पे नीला जोड़ देंगे हम और ब्लू पे येलो पे येलो और ब्लू पे ब्लू। यहाँ पे फ्रेंड हमने जो है यहाँ पे कैपेसिटर के वायर जोड़ दिए हैं और साथ में हम स्पिन के वायर भी जोड़ देते हैं हाथों हाथ। यहाँ पे हम स्पिन वाले भी जोड़ देते हैं। आप फ्रेंड यहाँ पे देख रहे हैं हमने दोनों वायर जो है हमने कैपेसिटर के यहाँ पे हमने जोड़ दिए हैं, मतलब हमारा स्पिन वाला है और ये हमारा वॉश वाला है। अब इसमें हम टाइमर के कनेक्शन कैसे करेंगे, यहाँ पे जो हमारी वायर आप देख रहे थे यहाँ पे ये हमारा फेस और यहाँ पे वर्जर वाले 3 वायर हैं, हम यहाँ पे जो ब्लू और हमारा येलो वाला है वो सीधा हमारा नीचे मोटर पे आएंगे। यहाँ पे आप देख रहे हैं कोई सा भी आप किधर भी जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस वाले वायर पे हम टाइमर वाले दोनों वायर को हम यहाँ पे जोड़ेंगे, आप कोई सा भी किधर भी जोड़ सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड हमने इसके जो ऊपर से टाइमर के 2 तार आ रहे थे वो भी हमने वायर यहाँ पे जोड़ दिए। आप देख रहे हैं 3 वायर हमारी हो गई हैं। यहाँ पे हमारी सीधे मोटर से आ रही है और यहाँ से सीधा हमारा यहाँ से कैपेसिटर में जा रहे हैं और कैपेसिटर से यहाँ पे जो ज्वाइंट लगा है वो सीधा हमारा एक तार यहाँ पे टाइमर पे जा रहा है। आप यहाँ पे देख रहे हैं 2 वायर जो है हमारे ये वाले जो टाइमर से सीधे आ रहे हैं वो दोनों वायर हमारे सीधे हमारे यहाँ पे टाइमर वाले पे और साथ में हमारी मोटर वाले पे और यहाँ पे कैपेसिटर, मतलब तीनों हमारे यहाँ पे आपस में जुड़ जाएंगे। अब ये हमारा यहाँ पे काम यहाँ पे हमारा मोटर का ख़त्म हो चुका है। अब हमारा हमें करना है स्पिन पे काम, और मैं थोड़ा सा आपको और समझा देता हूँ। अब यहाँ पे ये हमारे हो चुके हैं। अब ये जो 2 वायर है हमारी ये कहाँ जाएंगी, अब फ्रेंड ये वाली जो 2 वायर है हमारी सीधी मोटर पे जा चुकी हैं। अब ये जो दोनों वायर हैं हमारी, ये वायर हमारी सीधी हाई और लो, मतलब कि हमारे जो राउंड होते हैं ये हाई और लो, मतलब कि जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पे आप देख रहे हैं हैवी और यहाँ पे नॉर्मल, मतलब नॉर्मल और हैवी। हैवी का मतलब होता है कि ज़्यादा देर तक राउंड लेगी, इस तरह से घूमती है, और नॉर्मल में मतलब इस तरीके से, फिर इस तरीके से। अब अगर आप हैवी पे कर देते हो तो थोड़ी देर तक घूमेगी, मतलब कि जब मान लीजिए इस पर 5 सेकंड चलेगी तो इस पर हमारी 10 सेकंड चलेगी। इसका मतलब यही होता है हैवी या नॉर्मल। ऐसा नहीं है कि आपके राउंड तेज होंगे, राउंड तेज नहीं होंगे, खाली आपका थोड़ा सा टाइम पे फ़र्क पड़ेगा बस। अब यहाँ पे इन हैवी पे और नॉर्मल, तो ये हैवी और नॉर्मल जो है ये आपके दोनों वायर ये रहे दोस्तों, हैवी और नॉर्मल। अगर हैवी और नॉर्मल को आपको पता नहीं चल पा रहा तो जब आप इसको चलाएंगे तो आप थोड़ा सा आइडिया लगा लीजिएगा कि हैवी कौन सा और नॉर्मल कौन सा। मतलब कि आप अगर सपोज कर लीजिए किसी पे 5 सेकंड चल रही है तो दूसरे पे 10 सेकंड चलेगी, या फिर आप समझ लीजिए 8 सेकंड चलेगी, तो उसको हैवी और नॉर्मल कहते हैं। तो ये दोनों जो वायर हैं आपकी वो सीधा हमारा यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ब्राउन और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ऑरेंज। तो आपको हैवी जो भी हो आपका इधर भी लगा सकते हैं, इधर भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी आपका उधर के हिसाब से सेट बैठता है आप इसको इधर कर लीजिए या इधर कर लीजिए, कोई फ़र्क वैसा नहीं पड़ेगा, थोड़ा बहुत ही फ़र्क पड़ता है। आप कोई से भी किधर भी लगा सकते हैं। अब आप फ्रेंड समझ गए होंगे इसका मतलब हैवी और नॉर्मल वाले जो दोनों वायर हैं हमारे वो सीधे हमारे जो सेलेक्टर होता है वो यहाँ पर जाएंगे। फ्रेंड आप यहाँ पे बहुत ही प्यार के साथ में मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे दोनों वायर हमारे यहाँ पे जाएंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड हमारा जो हमारा वॉश था वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। वॉश हमारा चलने लगेगा, मैं आपको एक बार चेक भी कराता हूँ। यहाँ पे फ्रेंड मैंने मेन प्लग लगा दिया है और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारी जो मशीन है
वो हमारी राउंड लेने लगी है। आप यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे हमारी जो मशीन है वो राउंड लेने लगी है। और आप यहाँ पे अगर मैं स्पिन को चलाता हूँ तो स्पिन हमारा नहीं चल पाएगा। यहाँ पे वॉश और स्पिन दोनों पे सेलेक्ट है, लेकिन ये नहीं चल पाएगा। अगर मैं इसको यहाँ पे वॉश पे करता हूँ, जो कि हैवी है यहाँ पे, तो हैवी भी हमारी चल रहा है। और अगर मैं इसको यहाँ पे करता हूँ तो हमारा ये भी चल रहा है, मतलब कि ये हमारा वर्क कर रहा है। और मैं जैसे ही मैं इसको दोनों पे करता हूँ तो दोनों पे हमारा वर्क करेगा, लेकिन जैसे ही मैं स्पिन मोड पे इसको डालता हूँ तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पे ये वर्क नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि हमारा ये इस समय यहाँ पे चलेगा। तो इसकी भी मैं वायरिंग करता हूँ, फिर आपको एक बार और चेक कराता हूँ। यहाँ पे फ्रेंड हमारे वॉश के पूरे कनेक्शन हो चुके हैं। अब स्पिन के कनेक्शन करने के लिए आपको एक हमें सेफ्टी स्विच जो होता है, जो ढक्कन को हम खोलते हैं तो मोटर हमारी बंद हो जाती है, और ढक्कन को जैसे ही हम बंद करते हैं तो हमारी मोटर चालू हो जाती है। तो वो इसका काम होता है दोस्तों। यहाँ पे जैसे ये पुश होता है तो हमारा चालू हो जाता है, ऑफ होता है तो बंद हो जाता है। इस तरीके से वर्क करता है। तो सबसे पहले हमें इसके कनेक्शन हमें करने हैं। तो इसके कनेक्शन करने के लिए क्या है, हमें ये वाला जो पॉइंट बचा हुआ है, आप देख रहे हैं ये वाला जो पॉइंट बचा हुआ है ये स्पिन का है। मतलब कि अगर हम इसको इस सेलेक्टर को अगर हम स्पिन मोड पे डालते हैं तो करंट हमारा सीधा यहाँ पे आ जाता है, मतलब कि फेस हमारा यहाँ पे आ जाता है। और जैसे ही हमारा फेस यहाँ आएगा तो वो फेस कहाँ जाएगा, वो जाएगा यहाँ पे फ्रेंड। यहाँ पे मैंने इसको लगा देता हूँ, तो यहाँ से हमारा फेस होता हुआ सीधा हमारा इस पे जाएगा। अब इस पे जाने के बाद यहाँ से ऑन ऑफ होगा तो यहाँ से हमारा दूसरा पॉइंट हमारा सीधा स्पिन मोटर पे जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड मैंने दूसरा वायर भी लगा दिया है। आप यहाँ पे देख रहे हैं ये हमारे वॉश के तो आपने सीख ही लिए हैं। यहाँ पे हमारा स्पिन वाला जो वायर है वो यहाँ पे रहेगा, यहाँ से सीधा हमारा सेफ्टी स्विच पे जाएगा। सेफ्टी स्विच पे जाने के बाद दूसरा जो वायर निकलेगा हमारा, ये स्विच जो है ना हमारा ऑन ऑफ, ये फ्रेंड हमारा स्विच जो है ऑन ऑफ की तरह काम करता है। जैसे कि हमारे घर में स्विच होते हैं बोर्ड में लगे हुए, उस टाइप से काम करता है। जैसे कि हमारा ऑन हो गया, ऑफ हो गया, ऑन हो गया, ऑफ हो गया। अगर ऑन होएगा तो अब हमारा ये करंट इधर को पास करेगा, मतलब यहाँ पे फेस जाते के फिर सीधा हमारा यहाँ जाएगा। यहाँ से ऑन या ऑफ डिसाइड करेगा, डिसाइड करने के बाद फिर करंट हमारा सीधा यहाँ जाएगा। अब यहाँ जाने के बाद हम पीछे चलते हैं। यहाँ पे मैं फ्रेंड पीछे आ चुका हूँ। आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे जो वायर है आपका वो लगेगा यहाँ पे, मतलब कि स्पिन वाले जो वायर है हमारी वो ये रही दोस्तों। और जो हमारे वॉश वाले थे जो कंडेंसर में आप देख रहे हैं, ये हमने पूरे कंप्लीट कर दिए हैं। ये हमने जैसे कि मैंने पीछे बताया था वो मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। अब यहाँ पे क्या है दोस्तों, अब आपको एक कन्फ्यूजन जरूर हो रही होगी कि ये वाला वायर हम इस पर लगाएं या इस पर लगाएं। तो आपको करना क्या है, जिधर भी आपके राउंड, जैसे कि मैं इसको यहाँ पे लगाता हूँ, वाइट वाले पे लगाता हूँ, तो राउंड हमारे डिसाइड होने किधर की साइड में हमारे आने चाहिए। तो राउंड के लिए फ्रेंड हमारा ये रहा दोस्तों। फ्रेंड अगर राउंड हमारे इस तरीके से रहते हैं, जहाँ पे आपका ब्रिक है, यहाँ देखेंगे आप, इस तरीके से राउंड हमारे रहने चाहिए। अगर राउंड हमारे इधर की साइड में आते हैं तो गलत है, और हमारे राउंड इधर की साइड में आते हैं तो हमारा राउंड हमारे सही है। मतलब कि आपको डिसाइड करना है जो आपकी वायर, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जो अगर हम इस पे लगाते हैं तो राउंड हमारे इधर की साइड में को आएंगे, और अगर हम इस पे लगाते हैं तो राउंड हमारे इधर की तरफ आएंगे। तो जो हमारे राउंड इधर आए, राउंड हमारे इस तरफ आए, तो समझ लीजिए उसी पे हमें यहाँ से कनेक्शन देना है। तो चलिए मैं इसको लगा के देखता हूँ कि राउंड हमारे किधर की साइड में आते हैं। फ्रेंड ये वायर मैंने यहाँ पे वाइट वाले पे लगा दिया है, क्योंकि यहाँ से राउंड मेरे इधर की साइड में, जैसे कि मैंने बताया था, राउंड हमारे इधर की साइड में हमारे आ रहे हैं। तो ये राउंड हमारे यहाँ पे आ रहे हैं, तो मैंने इसको यहाँ पे लगा दिया। अगर मैं इसको यहाँ लगाता हूँ तो राउंड हमारे उल्टे आ रहे हैं, मतलब कि गलत है, और हम इस पे लगाते हैं तो हमारे राउंड ठीक आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम इसको चेक करते हैं। पूरा कंप्लीट हमारा हो चुका है, फिर भी मैं आपको एक बार और बता देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं 3 वायर हैं, ये हमारा वर्जर का है। अगर वर्जर आपको लगाना हो तो ये रहा दोस्तों फेस, और न्यूट्रल हमें सीधा यहाँ से कनेक्ट करके, ये वाला जो ब्लैक वाला है यहाँ से हमें सीधा वर्जर पे लेके जाना है। तो ये तो आप वर्जर का मतलब समझ गए। यहाँ पे हमें बीच वाले पे फेस देना है, मतलब लाइन देनी है। उसके बाद यहाँ से सीधा हमारा तार जो जाएगा वो यहाँ पे हमारा तार हमारा यहाँ पे आएगा, जो कि हमारा ये वाला पॉइंट है, यहाँ आ गया। अब हमारा जो दूसरा वायर है, हमारे जो 2 वायर हैं आप देख रहे हैं, येलो वाला और हमारा ग्रीन, येलो वाला और ब्लू वाला, ये हमारा सीधा मोटर पे जाएंगे। और ये वाले जो हमारे ब्राउन वाला और ये हमारा ऑरेंज वाला है, वो सीधा हमारा, ये हमारे दोनों इधर और इधर आएंगे। आप इधर इधर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं पड़ती है वैसे। ये हमारे यहाँ आएंगे। अब रहे दोस्तों हमारा, ये हमारा हो चुका है। अब स्पिन वाले पे आ जाते हैं। स्पिन वाले पे दोस्तों यहाँ पे जो हमारा ये वाला पॉइंट है आर, जिस पे लिखा हुआ है रेड वाला, ये हमारा ये रहा। और यहाँ से सीधा वायर हमारा ये आएगा, यहाँ से होता हुआ फिर यहाँ से ऑन ऑफ डिसाइड करेगा। यहाँ से आने के बाद सीधा हमारा वायर जो है सीधा ये आ गया दोस्तों। अब हम इसको चेक करते हैं कनेक्शन हमारे सही हुए या गलत हुए। यहाँ पे फ्रेंड हमारे स्पिन वॉश दोनों हमारे कंप्लीट हो चुके हैं कनेक्शन। अब फ्रेंड मैं जो है मेन प्लग को यहाँ पे ऑन करता हूँ और देखते हैं हम यहाँ पे कि हमारा जो हमारे वर्किंग है वो करती है मशीन या नहीं करती है। तो यहाँ पे हमारा
स्विच ऑन हो चुका है। मैंने इसको टाइमर को यहाँ पे मैंने ऑन कर दिया है और आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे मैंने इसको सेलेक्ट किया है वॉश और स्पिन में। अब हमारा क्या है, यहाँ पे हमारा वॉश चल रहा है लेकिन हमारा स्पिन नहीं चल रहा है अभी, बल्कि यहाँ पे हमें दोनों चीज़ें चलनी चाहिए क्योंकि यहाँ पे हमारा ढक्कन नहीं है इसलिए नहीं चल रहा है। तो अगर मैं इसको यहाँ से, अगर मैं इसका जो पुश है अगर मैं इसको दबाता हूँ तो हमारा स्पिन चलना चाहिए। ये खोलिए, ये फ्रेंड जैसे ही मैंने इसको यहाँ पे पुश किया तो मशीन जो है हमारी वर्क करने लगी है दोस्तों। आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसको मैं बंद करता हूँ और आप यहाँ पे देखें अगर मैंने इसको हटा दिया है तो हमारी वर्किंग जो है इसकी मोटर की बंद हो चुकी है। तो इस तरीके से ही दोस्तों हमारे पूरे कंप्लीट जो है हमारे कनेक्शन हो चुके हैं दोस्तों। इस तरीके से हम कंप्लीट कनेक्शन करते हैं। ये मोटर हमारी जब यहाँ पे ढक्कन लग जाएगा तो पुश और अप डाउन होता रहेगा तो हमारी मशीन जो है उसी टाइप से वर्क करने लगेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपके इसके बारे में कोई भी क्वारी हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको दे दूंगा। और दोस्तों फेसबुक पेज को लाइक करना और फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फो साथ। ओके बाय बाय।